कभी सोचा है हमें हिचकी क्यों आती है? हिचकी आने की वजह हमारे डायाफ्राम मसल्स, जो कि हमारे चेस्ट और स्टमक के बीच में इंजेक्शन में लगे रबर स्ट्रेचर के तरीके से काम करता है। जब ये नीचे आता है तब हम सांस अंदर लेते हैं, और जब डायाफ्राम ऊपर जाता है तब हम सांस बाहर छोड़ते हैं। इसी के तालमेल के साथ हमारा ग्लॉटिस मसल्स अपने एंड क्लोज होता है। जब हम ज्यादा खाना खा लेते हैं या ज्यादा पानी पी लेते हैं या किसी और कारण से हमारे ग्लॉटिस मसल्स और डायाफ्राम का तालमेल बिगड़ जाता है, तब हमारा ग्लॉटिस जल्दी अपने एंड क्लोज होने लगता है। इसे ही हमें हिचकी आती है।